स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल मेडिसिन वर्ल्ड भारत पर। तो दोस्तों आज मैं उपस्थित हूँ आपके सामने एक बहुत ही अच्छा सिरप लेकर, जिसका नाम है गल्फड्रिल सिरप। दोस्तों यह सिरप एक बहुत ही ज़्यादा यूज़ करने वाला सिरप डॉक्टरों को पाया गया है। अभी इसकी संपूर्ण जानकारी आपको मिलेगी इस वीडियो पर। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल मेडिसिन वर्ल्ड भारत को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों ये आप सामने से देख सकते हैं गल्फड्रिल सिरप जो है एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा सिरप है। इसका उपयोग जो है दोस्तों हम लोग करते हैं जब भी दोस्तों अगर आपको खांसी की प्रॉब्लम होती, कफ की समस्या होती है, इसके साथ ही साथ आपको जो है दोस्तों सर्दी हो गई है, आपके नाक बह रहा है, आपके गले पे जलन हो रही है, आपको जो है दोस्तों गले पे जलन के साथ साथ आपके नाक को बहुत ही ज़्यादा जम गया है, तो उस समय इस दवा का उपयोग करते हैं। यह दवा एक बहुत ही अच्छा सिरप है जिसका उपयोग करके बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट पाए गए हैं। और दोस्तों इस दवा का उपयोग करके अगर आपको ऐसी समस्या है, सर्दी खांसी जुकाम, आपका गला जम गया है, आपको गला में बहुत दिक्कत हो रही, जलन हो रही है और आपके आँख से आंसू गिर रहे हैं सर्दी के लिए, तो इस समय हम लोग गल्फड्रिल सिरप डॉक्टर हम लोगों को प्रिस्क्राइब करते हैं। तो ये सिरप एक बहुत ज़्यादा अच्छे सिरप के तौर पर कफ सिरप पाया गया है। तो दोस्तों अगर इसकी हम लोग दोस्तों डोजेस की बात करें तो इसे किस तरह लेना है दोस्तों, आपको इसे आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने 3 बना दिया है कि आपको इसे 3 चम्मच कर लेना है। अगर आपको बहुत ज़्यादा सर्दी है दोस्तों आप इसे 3 चम्मच छोटे चम्मच से ले सकते हैं, और अगर आपके घर पे उससे बड़ा चम्मच है तो आप उसे 2 चम्मच ले सकते हैं। और 2 चम्मच लेने के बाद आपको कितने 2 से 2 टाइम लेना है, आपको सुबह और रात पे लेना है। तो दोस्तों अगर आपको कुछ ज़्यादा सर्दी है तो उस समय आपको जो है 3 बार ले सकते हैं आप। तो ये था दोस्तों इसके डोजेस की बात। अगर दोस्तों मैं इसकी प्राइस की बात करूँ तो इसके प्राइस यहाँ पर आप देख सकते हैं 96 रुपीज़ है इसके प्राइस। और दोस्तों सबसे बड़ी चीज़ है कि दोस्तों ये जो है ये कंपनी जो बनाती है गल्फ लेबोरेटरी लिमिटेड इसे बनाती है, और इसे बहुत ही ज़्यादा मतलब प्रचलित सिरप है। ये लोगों पे पाया गया है पॉजिटिव रिजल्ट इसके। और दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसका साइड इफ़ेक्ट यही है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा सिर दर्द होगी या खुजली होगी, रैशेस होगे और कुछ एलर्जेटिक प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम होती है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर के पास जाकर सलाह लें। और दोस्तों इसके आपको वार्निंग की बात करें तो वार्निंग यही है कि अगर आप ड्रिंक करते हैं तो ड्रिंक करके ये दवा ना लें, और साथ ही आपको अगर कुछ भी प्रॉब्लम है लीवर में, इस प्रकार की समस्या है, या आप ब्रेस्ट फीडिंग करते हैं तो आप डॉक्टर से सलाह कर ही ये दवा को लें। तो दोस्तों आपको जब भी लेना है तो डॉक्टर जब आपको प्रिस्क्राइब करते हैं तब लें। आपको मैंने आपको पूरी डिटेल्स दे दी। अगर दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। और दोस्तों अगर आपको और भी जानकारी चाहिए दवा की तो हमारे पूरी प्लेलिस्ट पे आप जाकर पढ़ सकते हैं, आपको बहुत सारी दवा की जानकारी दी जाएगी। तो धन्यवाद दोस्तों।